नमस्ते। आज मैं बनाने जा रही हूँ मड़ुआ का आटा का हलवा। सबसे पहले हम लोग कढ़ाई में रिफाइंड डालेंगे। रिफाइंड डालने के बाद उसमें मड़ुआ का आटा को ऐड करेंगे। मड़ुआ का आटा को इतना हम लोग मिक्स करेंगे जितना वो लाल लाल हो जाए। लाल होने के बाद उसमें हम लोग पानी को ऐड करेंगे। पानी उतना डालेंगे जितना में वो मिक्स हो जाए। मिक्स होने के बाद हम लोग देखेंगे कि पानी थोड़ा सा सूख गया है कि नहीं। उसमें हम लोग फिर चीनी को ऐड करेंगे। चीनी स्वाद अनुसार होना चाहिए। उसके बाद फिर हम लोग उसको मिक्स करेंगे। मिक्स होने के बाद उसमें हम लोग किशमिश और इलायची का पाउडर डालेंगे। फिर उसको हम लोग मिक्स करेंगे। मिक्स कर देंगे इतना कि जितना उसका पानी और मड़ुआ का आटा का हलवा तैयार है।